दोस्तों मेरी तरह आपके भी फ़ोन में अगर साउंड नहीं आ रहा है तो आप कैसे साउंड वाले ऑप्शन को ठीक कर सकते हो। जी हाँ दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं बताऊंगा कैसे आप आपका साउंड का जो ऑप्शन है मतलब साउंड को ठीक कर सकते हो। ठीक है, तो क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले आप अपने फ़ोन में सेटिंग ऐप को ओपन कर लीजिए। सेटिंग ऐप को ओपन करने के बाद दोस्तों आपको एक ऑप्शन आएगा साउंड का। ठीक है, सेटिंग ऐप को जैसे ओपन करोगे आप यहाँ पर देख सकते हो, जहाँ पर भी आपका साउंड का ऑप्शन है उस ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर दीजिए। साउंड वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर तो कैसे आएगा भाई, तो आपको क्या करना पड़ेगा, मतलब पूरा कर देना है। ठीक है, ऑन कर देना है। ठीक है, तो ऐसे ही आप आपका जो साउंड का जो ऑप्शन है वो आप यहाँ पर पूरा कर दीजिए। ठीक है दोस्तों, ऐसे ही आपका जो मतलब साउंड है वो सक्सेसफुल आएगा। दोस्तों चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना। ठीक है दोस्तों, आपको नीचे यहाँ पर आपका जो रिंगटोन है वो चेंज भी कर सकते हो। ठीक है, फ़ोन रिंगटोन में जाकर। ठीक है दोस्तों, और यहाँ पर आपको देख लेना है और कुछ ऑप्शन अगर यहाँ पर ऑफ है तो उसको ऑन कर लेना है। ठीक है, जैसे कि मेरा तो सारे ऑप्शन मैंने ऑन कर दिया। ठीक है दोस्तों, ऐसे ही आपका जो साउंड है वो आप ऑन कर सकते हो। ठीक है दोस्तों।